अपनी औकात में रहना सीख ले बेटा, वरना जो हमारी आंखों में खटकते हैं ना, वो सीधा शमशान में भटकते हैं। शांत बैठा हूं, इसका मतलब ये नहीं कि मेरे अंदर आग नहीं है। डरता हूं कि कहीं समंदर कम ना पड़ जाए बुझाने के लिए। कुछ चीजें पैसों से नहीं मिलती हैं और मुझे उन्हीं चीजों का शौक है। वक्त वक्त की बात है, आज आपका है तो आज उड़ा लीजिए।